मेरी नज़र में वेंटिलेटर कुछ नहीं है, एक 10वीं पास वार्ड बॉय है जो आपके हॉस्टल में काम करता है। आपके हॉस्टल में जो वार्ड बॉय है, किसी पेशेंट को वेंटिलेट करना है तो आप उसको एम्बूबैग दे दीजिए और बोल दीजिए कि इतनी देर में दबाना है और इतना दबाना है और कीपिंग इट वेंटिलेट, वो करता रहेगा उसको। तो वेंटिलेटर में भी सेम सेटिंग होती है। वेंटिलेटर आपको दो चीजें पूछता है कि कितनी हवा डालनी है और कितनी कितनी टाइम में डालनी है। तो मैं ये बोल सकता हूँ, हाँ एक चीज बता दूं, मैथमेटिकली वेंटिलेटर को बहुत अच्छा ट्रेंड किया जाता है, उसकी मैथमेटिक में ग्राफ के प्रति भी बहुत अच्छा ट्रेंड किया जाता है। जैसे अपन 12 ब्रीथ पर मिनट उसमें सेट कर दी तो वेंटिलेटर में मैथमेटिक आती है, उसको बहुत अच्छी आती है, अपने फीड कर रखी है। तो वो 12 पंजे 60, 5 सेकंड बाद में उसको ब्रीथ देनी है तो वो 1 2 3 4 5 काउंट करेगा, डिलीवर दे देगा। 1 2 3 4 5 करेगा, डिलीवर दे देगा। हर 5 सेकंड बाद में डिलीवर देता रहेगा। तो मैं ये बोल सकता हूं कि वेंटिलेटर कैन ओनली डू व्हाट्स टोल्ड, या मैं बोल दूं वेंटिलेटर इज नथिंग मोर देन ए सोफिस्टिकेटेड एम्बूबैग। सोफिस्टिकेटेड एम्बूबैग का मतलब ये है कि एम्बूबैग ही है, जो एम्बूबैग काम कर रहा है वही वेंटिलेटर कर रहा है, लेकिन उसको थोड़ा सा सोफिस्टिकेटेड बना दिया गया है, थोड़ा सा उसको जटिल बना दिया गया है। इससे ज्यादा कुछ नहीं है वेंटिलेटर। वेंटिलेटर में अपना कोई दिमाग नहीं है, उसकी खाली मैथमेटिक्स और ग्राफ वो सेंस करने की है जो अब वो कर रहा है, अपन जो फीड कर रहे हैं वो उसमें चल रही है। अपन पढ़ते हैं वेंटिलेटर में दो मोड होते हैं, पहला होता है कंट्रोल मोड, दूसरा होता है असिस्ट मोड। कंट्रोल मोड में वेंटिलेटर का कंट्रोल होता है, असिस्ट मोड में आप पेशेंट ट्रिगर करता है, वेंटिलेटर उसको असिस्ट करता है। कंट्रोल मोड में अपन पढ़ेंगे CMV, HCMV और SIMV। मोटे तौर पे स्टार्टिंग में अपन 3 मोड ही पढ़ेंगे, डिटेल में और बाद में पढ़ लेंगे। असिस्ट मोड में अपन पढ़ेंगे बाईपेप, CPAP और PSV, पापा सपोर्ट वेंटिलेशन। मैं बता देता हूं, अपन 7 क्लास करेंगे टोटल, डिटेल में करेंगे अकॉर्डिंग पेशेंट की सेटिंग, पेशेंट के अकॉर्डिंग सेटिंग कैसे करनी है, वेंटिलेटर में MCQs वेंटिलेटर से रिलेटेड कहां आ रहे हैं, कौन सी कंडीशन में क्या करेंगे और इस कंडीशन में ऐसा ही क्यों करेंगे, सेडेट कब करेंगे। कुछ लोग मैं देखता हूं कि हर किसी पेशेंट को सेडेट कर देते हैं, पैरालाइज कर देते हैं। अरे भैया पेशेंट मर जाएगा, हर किसी को सेडेट नहीं कर सकते अपन। क्यों नहीं कर सकते, क्यों कर सकते हैं, ये एक एक चीज 1 by 1 7 क्लास में आप क्लियर कर लेंगे, उसके बाद में आपके कहीं भी दिक्कत नहीं आएगी। मोड ऑफ वेंटिलेटर अपन, अब देखो मैं बता देता हूं, मेरे अकॉर्डिंग पढ़ाऊंगा, मेरी लैंग्वेज पढ़ाऊंगा। बुक की लैंग्वेज टिपिकल होती है, आपको ज्यादा दिक्कत देती है, तो मेरी लैंग्वेज में पढ़ने की कोशिश करते हैं। पहला है CMV मोड। CMV मोड को तुम चुप पड़ा रहे मोड भी बोलते हैं। क्यों बोलते हैं तुम चुप पड़ा रहे मोड, क्योंकि इसमें टोटल, देखो मेरी बातें हैं, इन्हीं को याद रखना है आपको। तो तुम चुप पड़ा रहे मोड मतलब तू पैरालाइज पड़ा रहे, तो चुप पड़ा रहे मतलब तू पैरालाइज पड़ा रहे, तू सेडेट पड़ा रहे, सब कुछ चुपचाप रहे। मैं तुझे जो सेट कर रहा हूं, जो सेटिंग्स दे रहा हूं, उन सेटिंग्स पे सांस लेता रहे खाली। मतलब बीच में पेशेंट है, वो मैं कह रहा हूं कॉन्शियस हो जाए या अवेक हो जाए तो आप उसको दोबारा सेडेट कर देते हैं। वो कहता है कि यार मन में सोचता है या लेने की कोशिश करता है या ट्रिगर करता है कि यार एक ब्रीथ ले लूं, तो आप बोलोगे नहीं मैं डॉक्टर हूं, मैं जानता हूं, तुझे चुपचाप पड़ा रहे, तुझे कितनी देनी है, कब देनी है, मुझे सब पता है। वो कहता है थोड़ी तो ले लूं, नहीं भैया बता दिया ना मैं डॉक्टर हूं, तुझे क्या पता कितनी सांस लेनी है। इसका मतलब सब कुछ मशीन के हाथ में होता है। क्या क्या मशीन के हाथ में होता है, टाइडल वॉल्यूम भी है, प्रेशर भी है, रेट भी है आपका, लिमिट भी है आपकी, साइकिल भी है आपका, टोटल ट्रिगर भी है आपका, ये सब कुछ डिपेंड है। इंस्पायरेटरी टाइम है आपका, आपकी टोटल पीप वगैरह आप सेट कर देते हैं। ये सब सेटिंग भी अपन आगे पढ़ेंगे, पहले अपन थोड़ा सरफेसली पढ़ते हैं ताकि आपको नॉलेज हो जाएगी वेंटिलेटर है क्या। नेक्स्ट है आपका ACMV मोड। ACMV मोड को मैं बोलता हूं लाडले बेटे की मां मोड। कैसे, एक लाडले बेटा जब घर पे कुछ डिमांड करता है कि माँ मुझे ये बना के खिला दो, माँ खिला देती है। मार्केट में जाता है, मम्मा मुझे आइसक्रीम खानी है, आइसक्रीम खिला देती है। शाम होते होते बोलता है मुझे मोमोज भी खाना है, रात को मुझे पिज्जा पार्टी करनी है। तो भैया आप जो डिमांड कहां से आ रही है, बच्चे से आ रही है, और माँ उसकी लाडले बेटे की माँ है, माँ उसकी क्या कर रही है, फुलफिल कर रही है। ऐसे ACME में डिमांड कहां से आती है, पेशेंट से आती है। ट्रिगर कहां से आता है, पेशेंट से आता है। और वेंटिलेटर क्या करता है, उसको डिमांड को फुलफिल कर देता है। पेशेंट ने थोड़ा सा ट्रिगर करा,
कोशिश करी ब्रीथ लेने की और वेंटिलेटर ने फुल डिलीवर कर दी। मतलब जैसे ट्राई करता है वेंटिलेटर डिलीवर कर देता है फुल की फुल। तो इसका मतलब इस वेंटिलेटर मोड में भाई आप बार बार ऐसे करोगे, हाइपर वेंटिलेशन के बहुत ज्यादा चांसेस होते हैं, हाइपर वेंटिलेशन के। और ये क्वेश्चन आपके एम्स में पूछा गया क्वेश्चन है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। कैसे, एक बार दोबारा समझाने की कोशिश करता हूं। जो बेटा है आपका, लाडला बेटा है, उसको आप बार बार खिलाओगे, बार बार डिमांड करेगा तो मोटा हो जाएगा। और यही बार बार पेशेंट एसीएम में ट्रिगर करेगा, और उसको बार बार जैसे ट्रिगर करा ब्रीथ दे दी, जैसे बच्चे ने मांगा आपने खिला दिया, तो दोनों ही कंडीशन में उधर मोटा हो रहा है, उधर हाइपर वेंटिलेट हो रहा है। तीसरा आपका जो है मोड है वो है SIMV। ये बहुत मजेदार मोड है। आईसीयू में जो सबसे ज्यादा पेशेंट मजे करता है किसी मैकेनिकल वेंटिलेटर पे, वो SIMV पे करता है। मेरा कहने का मतलब कभी तुम कभी हम, मतलब तुम सांस लेते रहो, तुम नहीं लोगे तो हम तुम्हें सांस देंगे। कैसे, जैसे पेशेंट सांस ले रहा है, पेशेंट ने ब्रीथ ले रहा है, पेशेंट लेते लेते अब ब्रीथ रुक गया, तो आप जो प्रीसेट आपका रेट है उससे आप दे दोगे। इसकी एक खासियत है, बहुत अच्छी बात है ये। जैसे SIMV मोड में पेशेंट ने ट्रिगर करा और ब्रीथ लेने की कोशिश करी, और उसी टाइम आपके वेंटिलेटर ने देने की कोशिश करी, दोनों एक जगह जैसे ही होगी, तो वेंटिलेटर को मैं पहले ही बोल चुका हूं, ग्राफ के प्रति भी बहुत ज्यादा अच्छी तरह से ट्रेंड किया गया है। आपको एक एक करके ग्राफ हटाऊंगा भी मैं आगे, तो पेशेंट के उस ट्रिगर को वेंटिलेटर समझ लेगा और उस ब्रीथ को कैच करके और पूरी डिलीवर जो आपकी प्रीसेट है वो दे देगा, और दे भी देगा और साथ में काउंट कर लेगा कि हाँ ये मैंने दे दी। तो आप काउंट भी कर लोगे, दे भी दोगे, और पेशेंट वाली आप कैच भी कर लोगे, उसको दबाओगे नहीं। तो ये इस वेंटिलेटर SIMV मोड की खासियत है। एक इसकी कमी भी है, बहुत तकड़ी कमी है। SIMV मोड में आप जब पेशेंट SIMV मोड पे है तो उस कंडीशन में कई बार क्या होता है, जो पेशेंट ट्रिगर कर रहा है, ब्रीथ करने की कोशिश कर रहा है, उसको थोड़ा सा ट्रिगर करा, लेकिन पेशेंट में इतनी एबिलिटी नहीं है कि वो रेस्पिरेशन कर सके, ब्रीथ कर सके, तो उस कंडीशन में SIMV सपोर्ट नहीं करता है। वो अपनी सेट वॉल्यूम से देता रहेगा लेकिन सपोर्ट नहीं करेगा। इसलिए आपने देखा होगा आईसीयूज में कि SIMV मोड को हमेशा PSV मोड के साथ देते हैं, पापा सपोर्ट मोड। मैं आपको बताऊंगा, बहुत इंपॉर्टेंट मोड है, तो उसके साथ देते हैं। ये 1 बाय 1 करके अपन पढ़ने की कोशिश करेंगे। नेक्स्ट है आपका CMV में आपको बता चुका हूं। CMV ओल्डेस्ट मोड है, आप बता चुके हैं। आईसीयू में किया जाता है, पैरालाइज रखते हैं पेशेंट को। नेक्स्ट आपका ACMV मोड आपको बता चुका हूं। ऊपर लाडला है, पेशेंट कैन इनिशिएट ब्रीथ बट वेंटिलेटर टेक ओवर एंड डिलीवर प्री डिफाइंड टाइडल वॉल्यूम, मतलब आपका टेक ओवर करके उसको डिफाइन कर देगा। अब इसमें एक चीज देखना आप कि ब्रीथ आर नॉट ट्रू स्पॉन्टेनियस ब्रीथ, कोई भी ब्रीथ स्पॉन्टेनियस नहीं है। क्यों नहीं है भैया, बच्चे ने डिमांड करी है, वो कर थोड़ी पा रहा है पूरी, पेशेंट ने ट्रिगर करा है और आपने दे दिया, तो स्पॉन्टेनियस थोड़ी हुई। तो इसलिए ये ध्यान रखना, ये बहुत ACMV मोड के है। और मैंने वेंटिलेशन का ये बता दिया, आपका हाइपर वेंटिलेशन के चांसेज होते हैं। फिर मैंने आपको SIMV मोड बता दिया। SIMV मोड में क्या है, मीन आइदर यू कैन टेक ब्रीथ, इफ यू नॉट देन वेंटिलेटर गिव ब्रीथ, आप नहीं लोगे तो हम दे देंगे। यूजुअली SIMV यूज विद PSV मोड, वही चीज दोबारा दोहराई जा रही है। हाँ, PSV के साथ देते हैं, बताएंगे आगे। पेशेंट इज अलाउड टू ब्रीथ ऑन हिज ओवन, हिज स्पॉन्टेनियस ब्रीथ आर सपोर्टेड विद प्रेशर सपोर्ट, बता चुका हूं आप। इफ पेशेंट फेल ब्रीथ वेंटिलेटर गिव ब्रीथ, फिक्स मिनट वॉल्यूम मैंडेटरी ब्रीथ देता है। एक छोटा सा ग्राफ है, इससे समझिए आप। हाँ, मोड देखो, M फॉर मशीन है, मतलब वेंटिलेटर है, P फॉर पेशेंट कंट्रोल है। अब यहां मोड है ट्रिगर, साइकिल और लिमिट, किस किसके कंट्रोल में। मैंडेटरी जितने भी मोड है, मैंडेटरी मोड में सब कुछ मशीन के कंट्रोल में है, ट्रिगर, साइकिल, लिमिट। असिस्ट में ट्रिगर पेशेंट के कंट्रोल में होता है, पेशेंट करता है, और साइकिल और लिमिट आपका क्या करता है, वेंटिलेटर करता है। सपोर्टेड में ट्रिगर भी पेशेंट, साइकिल भी पेशेंट, खाली लिमिट मेंटेन करता है कौन, वेंटिलेटर। स्पॉन्टेनियस में तीनों की तीनों कौन करता है, आपका पेशेंट करता है।
तो अपन ऐसे 1 बाय 1 करके पढ़ेंगे। आपको कुछ भी अच्छा समझ में आया हो, कुछ भी आपको नया मिला हो, तो आप प्लीज चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब